हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शाहिद शफीक। आप देख रहे हैं जनता की आवाज़ आप तक। रिसेप्शन पर खान सर की पत्नी का वीडियो आया सामने, साफ दिखा चेहरा। आप इस वीडियो के माध्यम से पहली मर्तबा जनता की आवाज़ आप तक पर ये वीडियो आप देख सकते हैं। खान सर की पत्नी का वीडियो आया सामने, जिसमें खान सर की पत्नी मुस्कुराते हुए नज़र आ रही हैं। आप देख सकते हैं, बिल्कुल साफ चेहरा नज़र आ रहा है, आप पहचान सकते हैं। ये देखिए सामने कैमरा पे देखते हुए खान सर की पत्नी। सब्सक्राइब करें जनता की आवाज़ आप तक को और बेल आइकन को दबाएं और पाएं सबसे पहले न्यूज़।